तुम्हारी रूह में भी सिलवटें आ गई है, अब तो जीने का सलीका सीख लो कि तुम्हारी रूह में भी सिलवटें आ गई है, अब तो जीने का सलीका सीख लो। ऐ अमन के दुश्मन, दुश्मन से भी कुछ सीख लो कि ऊपर जाओगे तो वहां क्या बताओगे, कि ऊपर जाओगे तो वहां क्या बताओगे। जिस मिट्टी में जन्म लिए हो उस वतन के खातिर मरना तो सीख लो। नमस्कार मित्रों, मैं कवि बाला बिहारी भूकंपी कवि आज फिर अपना एक भूकंपी कविता लेकर आया हूं। मेरे इस कविता को आप लोग सुने, समझे, कमेंट करें, लाइक करें और मेरे इस कविता को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। गौर कीजिए कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, वो कुरीतियों के बाग है, हमारा स्वाभिमान थोड़ी है। कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, वो कुरीतियों के बाग है, हमारा स्वाभिमान थोड़ी है। कि दिल के 1000 टुकड़े हुए जब देश बांटा गया, कि दिल के 1000 टुकड़े हुए जब देश बांटा गया, जिनके अब्बू के वालिद ले लिए पाकिस्तान, उनके अब्बा का हिंदुस्तान थोड़ी है। देश में हजारों कवि हैं, लेखक हैं, सबकी विचारधाराएं अलग अलग होती हैं, सबका चिंतन अलग अलग होता है, लेकिन जो राष्ट्रवादी लेखक और कवि होते हैं वो कल्पना के, चिंतन के अनेकों मार्ग से अपने अपने मार्ग से ठीक जगह पर पहुंच जाते हैं। अभिव्यक्ति की आजादी सबको है, जिसको जो पसंद है वैसा आचरण करता है और उसी के अनुसार अपनी अभिव्यक्ति की प्रस्तुति करता है। मैंने भी कुछ पंक्तियां लिखी हैं। ऐसे तो मैं अपनी सारी कविताएं राष्ट्रहित को ध्यान में रखकर ही लिखता हूं और मैं इस कविता को भी राष्ट्रहित में ही पंक्तिबद्ध किया हूं। गौर कीजिए कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, वो कुरीतियों के बाग है, हमारा स्वाभिमान थोड़ी है। कि वो बदनुमा दाग है, देश की शान थोड़ी है, वो कुरीतियों के बाग है, हमारा स्वाभिमान थोड़ी है। कि दिल के 1000 टुकड़े हुए जब देश बांटा गया, कि दिल के 1000 टुकड़े हुए जब देश बांटा गया, जिनके अब्बू के वालिद ले लिए पाकिस्तान, उनके अब्बा का हिंदुस्तान थोड़ी है। गौर कीजिए मित्रों कि मक्कारी भरी पड़ी है उनके दिमाग में, उनके दिल में ईमान थोड़ी है। कि मक्कारी भरी पड़ी है उनके दिमाग में, उनके दिल में ईमान थोड़ी है। कि हे भरतवंशी, वो सब के सब मरे पड़े हैं, उनमें जान थोड़ी है। सुनिएगा कि मक्कारी भरी पड़ी है उनके दिमाग में, उनके दिल में ईमान थोड़ी है। कि मक्कारी भरी पड़ी है उनके दिमाग में, उनके दिल में ईमान थोड़ी है। कि हे भरतवंशी, वो सब के सब मरे पड़े हैं, उनमें जान थोड़ी है। कि वो छुप के घात करने वाले कायर हैं, बिल में घुस जाएंगे। कि वो छुप के घात करने वाले कायर हैं, बिल में घुस जाएंगे। छुपने के लिए उनके पास खुद का मकान थोड़ी है। गौर कीजिएगा कि वो दूसरों के कान से सुनते हैं, उनके पास कान थोड़ी है। कि वो दूसरों के कान से सुनते हैं, उनके पास कान थोड़ी है। कि वो दूसरों के कान से सुनते हैं, उनके पास कान थोड़ी है। कि वो हैवान है, कोई इंसान थोड़ी है। कि वो दूसरों के कान से सुनते हैं, उनके पास कान थोड़ी है। कि वो हैवान है, कोई इंसान थोड़ी है। कि करोड़ों साल का इतिहास वाला हिंदुस्तान है, करोड़ों साल का इतिहास वाला हिंदुस्तान है, ये लाला की दुकान थोड़ी है। सुनिएगा कि कमजोरी में मजबूरी में भीख मांगते हैं, मजबूत होने पर लूटते हैं। कि कमजोरी में मजबूरी में भीख मांगते हैं, मजबूत होने पर लूटते हैं। एक खुददार थोड़ी है, करते हैं हराम समझते हैं हलाल, ये ईमानदार थोड़ी है। कि करते हैं हराम समझते हैं हलाल, ये ईमानदार थोड़ी है। ये वंदे मातरम से नफरत और गुड मॉर्निंग से प्यार करने वाले हैं। कि ये वंदे मातरम से नफरत और गुड मॉर्निंग से प्यार करने वाले हैं, ये मुल्क के वफादार थोड़ी है। मित्रों, इस कविता को आप लोग सुने, समझे और आनंदित होकर मेरे इस कविता को लाइक करें, शेयर करें
और कमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और यूट्यूब पे सर्च करें कभी बाला बिहारी गोपालगंज और देश हित में हमारे सभी कविताओं को सुनिए। मेरा यही प्रयास है कि मैं जन जन तक अपनी कविता पहुंचा सकूं और देश के स्वाभिमान की रक्षा करूं और भ्रष्टाचारी नेताओं, अधिकारियों और छुपे गद्दारों के चेहरे और उनके भावनाओं को आप तक पहुंचाते रहूं। मित्रों, ये सोशल मीडिया वाले मेरे साथ बहुत बड़ा षड्यंत्र कर रहे हैं, जिसका खुलासा मैं बहुत जल्द अपने फेसबुक और ट्विटर अकाउंट से आपके सामने करूंगा। जय हिंद, जय भारत।